बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर कैंडिडेट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे जी। तो अभी अच्छी न्यूज़ है आपके लिए जिन्होंने ये जूनियर क्लर्क में अप्लाई किया हुआ था सिंध में। एक कराची रेंज वाला है और दूसरा जो है वो सीपीयू यूनिट है 424 और 436 में। तो ये देख लें जी, ये आज 28/12 को ये नोटिफिकेशन इशू हुआ है। सबमिशन ऑफ टेस्ट कैजुअल फॉर स्किल टाइपिंग, ये मतलब कि टाइपिंग टेस्ट है आपका जो फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर क्लर्क 11वां स्केल ऑफ कराची रेंज 424 एंड सीपीयू यूनिट 436 कराची सेंटर हु secured 40% मार्क्स एंड अबव मार्क मीन्स का 40 से ज़्यादा जिनके मार्क्स हैं इन द 40% रिटन टेस्ट कंडक्टेड थ्रू पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस, जिन्होंने पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस का जो पीटीएस के टेस्ट में 40% से या 40% से ज़्यादा मार्क्स लिए। तो ये देख लें, इनक्लोज प्लीज़ फाइंड हेयर विद कॉपी ऑफ लेटर नंबर। तो ये उनका लिखा हुआ है डेटेड 23/12 रिसीव्ड फ्राम द रीजनल डायरेक्टर सिंध पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस कंटेन्ड देयर इन द फॉलोइंग schedule recording skill typing test selection of candidates for the post of junior clerk BBA against the vacant post of the Karachi range and CPU units। तो ये जी लिखा हुआ है आपका वेन्यू, आप देख लें टेस्ट वेन्यू कौन सा है जी, मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी कराची सफोरा। उसके बाद जी नेक्स्ट है सफोरा राउंड अबाउट, ये सेक्टर 34A KDA कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी स्कीम मेन यूनिवर्सिटी रोड नियर रिमजिम टावर सेक्शन 34A मलीर कंटोनमेंट कराची। तो ये देख रहे हैं पहला कराची रेंज 424 वालों का है और इसके लिए कैंडिडेट जिन्होंने क्वालिफाई किया है वो है 726 और इनका जो होगा वो 1 जनवरी 2022 को होगा 9 बजे सुबह 9 बजे से लेकर 5 बजे तक शाम के। उसके बाद सीपीयू यूनिट 436 वाला जो है वो है कराची सेंटर, उनका भी होगा। तो ये देख लें जी, ये इनका 900 और 25 हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया है और ये 2 जनवरी को होगा सुबह 9 से दिन 5 बजे तक। तो ये उसके बाद लिखा हुआ है इट इज़ रिक्वेस्टेड टू प्लीज़ टेक नेसेसरी एक्शन इनटू द मैटर एज वेल। तो ये महकमे का अपनी कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। तो आपके यही चीज़ है जी, आपका जो है मतलब कि अपनी रोल नंबर स्लिप जो है वो पीटीएस की वेबसाइट पे ये लिखा हुआ है, अपनी डाउनलोड कर लें। आपकी रोल नंबर स्लिप आ चुकी है, मैं अभी आपको चेक करवा दूँ। ये हम गूगल में आ गए हैं, तो अभी देखें जी पीटीएस रोल नंबर स्लिप अभी देख लेते हैं। तो ये पीटीएस ओपन कर लेते हैं वेबसाइट, ये आपके सामने आ जाएगा बिल्कुल। ये देखिए सिंध पुलिस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध, ये इंटरव्यू कॉल लेटर, ये देखिए आपके आ रही हैं कॉल लेटर। आप यहाँ से अपना जो है वो डाउनलोड करेंगे, इस पर क्लिक कर लेंगे 424। ये देखिए जी यहाँ पे अपना CNIC और सिलेक्ट टेस्ट करेंगे जी, आपने किसका करना है 424 का करना है 436 का करना है। तो उसके बाद आपकी रोल नंबर स्लिप जो है वो डाउनलोड हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह ऐसी मज़ीद जो वीडियोज़ आपको डेली इसी चैनल पे मिलती रहेंगी। दुआओं में याद रखिएगा अपना और प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह।